राम राम भाइयों। न्यू हॉलैंड 5630 CRDI इंजन के साथ। साइड लुक देख सको भाई, दोनों साइड से कवर कर दिया है ट्रैक्टर। काफ़ी बेहतरीन लुक के साथ में पहुंच चुका भाई। आगे वेट दिया हुआ है। साइड से देख सकते हैं आप, कैसे देखने में कैसे लुक आगे की है, फ्रंट की लुक और साइड से अलग ही लुक दे दी गई है। दोनों साइड से कवर कर दिया गया इंजन साइलेंट, अति साइलेंट इंजन के साथ में आप ये ऊपर से लुक देख सकते हो। यहाँ से वही लुक है अपना डिजिटल मीटर के साथ में। साइड गेयर सेम ही है, लाइक गार्ड लगे हुए हैं दोनों साइड। काफ़ी बेहतरीन ट्रैक्टर लॉन्च किया है, देख सकते हैं। न्यू हॉलैंड 5630 CRDI इंजन के साथ मार्केट में है।